मम्मी मम्मी इतनी सुबह कहाँ जा रही हो? अरे चिंकी बगीचे में आम तोड़ने जा रही हूँ। वो मम्मी तब तो मैं भी चलूंगी। देखो वहाँ पर कोई भी मस्ती नहीं चलेगी। अच्छा ठीक है पापा। मम्मी मेरे हाथ को खींचो। अच्छा ठीक है चिंकी, अब आराम से बैठ जाओ। अब चलो जी जल्दी से गाड़ी स्टार्ट करो। अच्छा ठीक है, जोर से पकड़े रहना। अरे वाह मम्मी, ये देखो आते ही काम मिल गया। अरे बाप रे कितना खट्टा आम है। अरे अब चलो भी जल्दी से इस चटाई को फैलाओ। अरे चिंकी तुम भी चटाई को अच्छे से पकड़ लो। अच्छा मैं एक पेड़ पर चढ़ रहा हूँ, तुम लोग चटाई को अच्छे से पकड़े रहना। नेक्स्ट पार्ट को देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कर देना।